インドに来てからは20年以上。もう25年ですね。25年以上経ちますね。大体そのまだそれでその間一回も日本にお帰りになっていらっしゃるんですか。ああ、まだ一度も帰ってます。大体私はこのイノシシ同士ですから前向きの方が強いんで、それで、まあ、帰ったらまた日本の現代に誘惑されてインドに来るのが嫌になるんじゃないかと、こういうこういうようなものがね、それ一つは恐ろしいなと願っておりません。もう一つはこの龍神菩薩の、ここは龍神の法上ですか、龍神菩薩のこの召喚に招きに応じて来た以上ですね、その龍神菩薩検証、龍神菩薩の検証と真言密教の後期の大法上と言われる南天鉄塔の法上の検証ができないうちは、まあ完成しなくてもですね、ともかくも軌道に乗らないうちは相互の筋は踏まないと心に決めております。いろいろこう25年やってこられて、はい、ごめんなさい、そのいさせたこうインドの魅力っていうんですかね、っていうのは何なんですか。やっぱり私もこれまで25年間もうずっと勤めたのはですね、一つは龍神菩薩という人間が謎に包まれた人間であったこと、一説には伝説の人とも言われ、また実在の人物が非常に歴史的に迷惑しないこと、もう一つは南天鉄塔の北条がですね、南天鉄塔は弘法大師以後幻の塔とされてみんな打ち消されていること、しかし弘法大師は現実に歴史的にあった鉄塔であるということ、そういうためですね、その現代のこの仏教学会、また仏教学会ですね、対する反抗、弘法大師のね、本当のこの予言がですね、必ず的中していると信じてですね、というのが私がここに残った。もう一つはインドにはね、やっぱり悲劇の国ではありましたけれども、信仰の国であり、ね、それからもう一つは悲劇の中にも、何かこう共にゼロ豆になって働ける、ゼロ豆になって足場になってね働ける国であるというようなところが魅力ですね。日本はもう几帳面でもう礼儀正しくてね、この上の方にはあんまり会いたくないけど、このインドにも総理大臣でも大統領でもですね、もう友達みたいに本当会ってくるし、どこに行っても、まあ、友達みたいになる。ですから、そういうのがインドの魅力ですね。人の魅力っていうか、人の魅力、それから龍神菩薩のこの謎に包まれた生涯、それから南天鉄塔が幻の塔であるということの疑問に対する反抗、仏教に関してもやっぱり日本の仏教界にいるよりは面白いですか。ああ、日本の、まあ、日本の仏教界に対してはさやか反抗、まあこの否定するんじゃないですか、反抗ですね。というとはもうみんなお父さんが先祖代が坊さんで出家というところがないですね、ですから私の師匠は言っておりますけどもね、現代の日本の坊さんはもう一度出家しなきゃいかんということ、もう一度出家ということは一旦寺から出てですね、こうしたところに回ってですね放浪して、まあ、ヒッピーのような昔のヒッピーのようなこの放浪して歩いてこそ初めて坊さんの道が見えるんじゃないかということで、私もそれにも非常に賛成ですね。ですからこの日本のまあ意識的な形式的な人為的なですね、また坊さんとしての道にはいささか反抗です。しかしそれが決してそれでの日本仏教とは言えません。中には真剣に武道している坊さんもおりますからね。しかし一般にそう、日本の仏教はそう思います。ここは一人でインドの大地でなくですね、もう大手を振ってですね、命を捨ててですね、そして一切を捨ててですね歩けるというところに大きな魅力がありますね。
この間もまだまだやることいっぱいあるっておっしゃったんですが、まだまだその今言ったような教授の検証と、またこの20世紀インド仏教こう最高運動ということはですね、これは容易な授業でなくてね、やっぱり命を捨ててかからなきゃいけません。ということはまだまだこの民衆のために仏教を復興していかなきゃいけない。そのためにいつどうなるか、自分の運命というもの、自分の人生というものは分かりません。まあ覚悟は決めてますけどね。畳の上では、畳の上では王者するような坊主はね、だからまあ本当のこの殉教的な坊主とは言いません。殉教的な坊主、また伝道師的な坊主はやっぱりお釈迦さんがですね、皆さんも言ったように串ながらの路上でね、雪倒れなんです。今でも串ながらはなんだかなと言いますけど、2500年昔はジャングルの本当に人でもないようなところだった。そういうところで雪倒れになったというところが我々の手本なんですよ、ね、我々もそういう道を釈迦さんの安慮を歩いていかなきゃいけない。これが坊さんの使命だと思います。だから大往生で、ね、当時は弟子に囲まれてね、死ねるということはいっぱい見ていい子、大往生かもしれないけども、私はのこの武道的精神から見てね、本当のものとは言えません。太陽見てくださいよ、天目から聞いてくれ。話に夢中になって忘れそうですよね。太陽、気をつけてくださいよ。わかりました。やっぱり逆にいろいろ和尚がこう回ってるのを一緒について歩いてみてると、逆にインドの人たちから教わるとかもあるんじゃないかと思うんですよ。人たちからね、いやこれはありますよ。インドの人たちからもね、この間も言ったように南天テッドの方丈のね、キャブに行って朝着いたら両方から刀を持ってきたということを話したでしょ。そして、ありがねを自分に置いていけと、それで私は説法したら、まあ道を見逃してしまったと。でまだが決意したと、いよいよ私も襲いかかるんだと思ったところが手をついて謝って帰っていたと。しかしその2人の犯人、まあ、4人で、この4人でしたね、52人、4人の犯人はですね、日頃こういう悪いことをしたと見えて、その夕方退場されました。まあ、そういうインドの人からもラジオに乗る時でも、この山の上に乗る時、朝早く乗る時にね、一度朝もこの朝からコンポで立たせてもらいます。で、まあ、脳震盪を起こしたようになりますね。それで私はもう一目散にこれ危ないと思ってからバーッと逃げちゃいますけどね、やっぱりインド人にも襲える可能性はありますよ。まだまだこのダコイット、このダコイット地方に行きますと、インド人自身がもう歩きませんからね、ダコイット、盗賊ね、家族。結構、命の危険もあるわ。もう命を捨てない、命を死んでるようじゃありませんよ。命をもう捨ててかかる。だから私はいつも言うんですよ。何もいらぬ、金もいらぬ、命もいらぬ。これが私の簡単に、毎日、目指す3つのことだ。命もいらん、金もいらん、何もいらん。それじゃ何もせるもんないんだ。それでなおかつそう叫ぶ人間はまたそういうのを欲しいのかもしれません。しかしそれをまず否定してですね、本当に叫べるには工場に入ってこそ忘れが本当に叫べる。ブッダもこだわるな。だから私が来た当時はこの三人の熱血に、私は二味ですから、この人を山越えばですね、三人ですよね、三人の熱血に山中四半生がですね、滅びる天子の運命を伸び善にしながらですね、願うこばわりに死難格好を与えたまえと三日月に祈っていますね。私もこの仏教たちが非常に未熟であり、ね、もう倒れるかもしれない、しかし倒れるかといって見逃すことができないと、だからこそ全てを下げていかなきゃいかん。だから願うこばわりに死難格好を与えたまえということは、まあ、私にも通ずることだと思っています。これはやっぱりね、僕ら普通の人間から考えると、やっぱりその25年ここにちょっとできないでしょ、もし私に龍樹という人が出てこなかったならば絶対になれです。続き、それがもう帰ったり行ったりするな、まあ、こうして民主の中一人でこの迫害、放難、貧乏の渦の中ですね、全員像を歩き回るのはね、やっぱりですね、龍樹が現れています。それまた私を誹
暴水、私に反対する人間は必ずなる。おかしくなってますね。だからそこに一つの自覚が出ます。自覚と信念がですね、やっぱり俺は龍神に選ばれた人間で、このインドの大地を継ぐものであるというようなね、自覚と信念があるんですよ。だから私は、おせません。でも随分仏教徒とか他釈民の人から逆に助けられたりっていう部分があるんですか？ああ、やっぱりどこの政宗も夜中にでもって死んでる時にはもう切り替えられてね、この病院に運ばれて、これをもしね、30分ぐらいでは死んでしまったんですよ。夜中の1時に倒れて、もそれからこの先生がね、突き押されて、それもステージの舞台の下敷きになった時に、腰持った時に、それでも下敷きをみんな見てきて、うわーって言ってみんなを持ち上げて、私を病院に運んでたんだから。なんかこう、逆にインドから教えてもらったこととかっていうのあるでしょ？それでインドから教えてもらってますね。もう日本の人がね、インドを表現するとかね、インドに仏教を広めるとかね、そういう傲慢な気持ちでインドに来ることまで間違えた。あれはインドから学ぶという姿勢があるとこそ、ね、インドの人の時があって、インドと共に歩めるこの姿勢ができるんであって、そこにまた私たちの姿勢があるんだ。それによって民衆が近づいている、こういう方に。だから我々は全てインドに教わって教えられてますね。だからインドこそ私の道場だと思いますね。道場、お寺だけが、お寺が道場として、インドのこの民衆の巷がね、太陽がだんだん反発してきまだ、じゃあここで言ったら太陽、太陽、なんていうんですか、僕はヒンズ語は分かんないですけど、こうヒンズ語でこう説教してる時っていうのは、どちらかというと説教っていうよりもこう浪曲みたいな雰囲気がしますけどね。大体このね、話し方に悟りなんですよ。一つはこれ演説調と、一つはこの本当に説教です。説教は、しかしインドのこの民衆は、この気象は今この仮想民衆から立ち上がっていこうというところですからね。この日本的な説教であったらね、あんまり聞かないんですよ、ね、だから演説的なね、この上局的なね、このザーッと隣つけるようなところね、その中にまた気づけるように持っていかないと、民主の普通の説教、坊さんの説教的なものはあんまりこの闘争的に取り勝てるわけですから、やっぱりその人の気根と、あるいは立場とね、いいものを見てですね、説教しなきゃいけませんよ。だから私の説教はみんなこの演説教的であり、浪曲的です。まあ、この浪曲をやっておりますからね。役に立ってるんですか？やってませんね。とにかく補強を上げても、補強を上げれば上げるほど声が大きくなるという。他の人が補強を上げれば、稼いで声が出なくちゃ。補強を上げれば上げるほど声がぐわーっと盛り上がる。その辺が、若い時はもう順利できると思うね。今でこそ声がもう言う必要で、だんだん忘れてますけどね。でもそのこう声が潰れてるのは、じゃあお経で潰れた。やっぱりお経というよりも浪曲ですね。この我々はこの玉川勝太郎だとかね、広沢虎蔵とかね、鈴木米若だとかね、そういう人はこの運命に出てね、潮風を浴びながら、この潮波にまみれながらですね、この鍛えてるしばきながらですね、だそういうようなね、この声を鍛えるだけでももう3人ぐらいかかるんですよ、私は、ね、ですから、この我々もそういうことをやっていますから、例えば気合とかね、もう毎日晩に山の中に行って大群中で気合で山からてっぺんから下まで来るんです、こういうところ、こういう気合をかければもう下がもう
先生も窓開いて、ああ今日もやってるって言われて、あのこうみんな窓開けて見てるんですよね。そういうような気合が響くんだよね。それが一つの念力ですよね。気合とともにこういうことがやってきましたからね。まあ声は少々は出ますね。もうこの年になってのはもう出ないのも。いや今でもすごいですよ。やっぱり遠くでももう聞こえますよね。ただ歯が抜けてるから少しねあんまりいい声が出ないよね。もう一問ぐらいです。もう一問大丈夫でしょうかね。もう一問大丈夫ですね。やっぱりその25年間の間でその和尚自身がこう自分の中で変わっていったものっていうのってあるんでしょうか。変わっていったものはですね、やっぱり日本人でというのがですね、今度はですね、私はインド人ということなんです。インド人もう一つ超えてですね、今度は第三、私はインドと日本二つをこう求めて歩いている人間であると。まあ一つはインドと日本の架け橋するべき人間であるというようなことに変わっていますね。私の心境はもう一切の宗派はですね、一つの恩情であり、一つの南明法蓮華経であり、一つの真言であり、一つのお念仏であり、一切がこの曼荼羅であり、だからね、もう一つがたとえ少女仏教の教でも、ね、卑下するものではなく、多種のものであるからどうのこうのでも、全てがもう私のものになっておりますね。そこら辺が私が影響したというか、私が見れば変なことになってるなとこうなるかもしれませんが、私が見たらこの宗派を一つのものにしてきたという一つの自分の思想がそこにできておりますね。思想とこの道がですね、形成できております。あ、もういいです。もう、もう一問ぐらい大丈夫ですか。大丈夫です。大丈夫です。まあ、皆さんずっと経験あるのかな。いや、それで失敗したりしてます。大丈夫です。なんだか忘れちゃった。雲が出てきた。雲が出てきたね。私はね、太陽を見てですね、太陽はですね、この沈みゆく太陽は、ね、こちらだけを照らすと、まあ、向こうの影になっちゃうわけですよ、ね、念仏が、ね、生まれたらそれは死ぬだけ拝むでしょう、ね、これ非常に優しいんですよ。この沈みゆく太陽は非常に優しい、ね、非常に。だから法然上人や親鸞上人が涙を見たんですよね。これが西方浄土にですね、西方浄土に阿弥陀仏のそこから日蓮は昇り来る太陽に向かってですね、南明法蓮華経を唱えたわけです、ね、それはですね、この昇り来る太陽はいかなる魔性もいかなる迫害も黒雲もね、突き破って昇り来る、黒く昇り来る強い光明なんです。ところが真ん中に照らす太陽は目が痛いぐらいで何にも言うことを聞いてくれないんです、ね、それでこの大日如来はマンデルの真ん中なんです。大乗内は小とあまねく照らす。だからこれはあんまり感謝されないにかえってもう熱い熱いと文句ばかりなんですよね。だけどこれこそ本当の見切り物であると、ね、あまねく照らすと。だからこの中天の日輪と終点二回の日輪こそ私の太陽であると。こう思って、まあ、沈みゆく太陽もそれには入るし、昇りゆく太陽もそれには入るし、だから一切の宗教が私のものとなっています。まあ、ちょっと見てください。もうこれで終わります。もうこれでもうこっち側もういきなThank you.
すみません、もうすぐ右の方ちょっと眺めていただけますか。はい、Yeah,
단태지 수레 사태 나가리 살반차 나가준 단태지자 수레 사태 나가준 단태지자 수레 사태 나가준 단태지자 위제야 소요 위제에서 나가준 단태지자 나가준 단태지자 나가준 단태지자 나가준 단태지자 나가준 단태지자 समोर आलो होईल पुढे कुठे आता कुठे साथ वेळ होय का अरे बाल्टी द्या पाणी भरून द्या मी ह्या समोर हेलो जल्दी जल्दी काम करने का करो नमस्कार वंदन करो देहात में कोई आता नहीं तुम तो आ गए तो बहुत कुछ कह दीजिए ना बात है जी जख्मी बनते ठीक नहीं आया बनते ना बनते जख्म है बनते सब गए
अपने नजीक पंचशील नगर सोन इनको मिला जी नाम है ना अपना हैंडविल में अभिनय सिंह हाँ नहीं आने का आ रहे हैं नहीं आएगा फिर बताऊंगा कहानी उनकी ऐसे नहीं आएगा सुनाओ है आज क्या करना भाई ये शुरू हो गया ना ये कहाँ मिलेंगे इनको तुम हाँ ये अब भी हो रहा है ठीक यही काम होगा बीजो मेरा बाबू है क्या जी हाँ उधर में जरा जल्दी सोई लगाओ के लिए हाँ हाँ बस में नहीं बस में बाइसाइकिल से आ गए बाइसाइकिल से आए आज आज बड़ा बड़ा काम है बने बंदे वाले बदली दो लक्ष्य तबीयत आता अभी थोड़े चुरा मजे उठाता भारत जी से आयुष्मानी नागार्जुन सुरेश सफाई जेवड़ी कला मजे उपस्थित थाले ने गला गलो तरीपन वस्तुदीर गावकरी लोकेश गावकरी मंडळी आणि तसेच कार्यकर्ता लोक जिथे कुठे असतील त्यांनी ताबडतोब मंडपामध्ये येण्याची कृपा करावी देवी कलामधील कार्यकर्ता लोक तसेच खेळामध्ये उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाला पुरा होता तरी पण वस्तुदीर सर्व नागरिक आणि कार्यक्रमामध्ये जास्तीत जास्त संख्येने उपस्थित राहावे कार्यक्रमाची सुरुवात व्हावी आप लोग नागपुर में आते नागपुर में आते नागपुर में आते नागपुर के पूरे नागपुर से आया पंचिश नगर से नहीं नहीं वो चंदन नगर चंदन नगर के अरे चंदन नगर मिट्टी खदान मिट्टी खदान में हाँ हम पार्टी में ना तू पार्टी के बाबू क्या चंदन कौन बोलते जी के इधर हो गया बहुत दूर है भाई मेदरो से अच्छा अच्छा भूमि दान करता बंधु आने पगली लो बंटी जी सुरेश ससाई हे देवरकला ह्या आपल्या काही उपस्थित झालेल्या आहेत त्याबद्दल आता अजून थोडेच वेळात गौतम बुद्धाच्या मूर्तीच्या कार्यक्रमात अनावरणाच्या कार्यक्रमात सुरुवात होत आहे श्रीरत्न मंडळ देवरकला त्यांचे कार्यकारी मंडळ लवकर मंडळामध्ये येऊन त्याची सुद्धा करावी श्रीमान मंडळजी चव्हाण ब्रह्मा सामटेकर प्रेम मेश्राम
महाजन, सुखदेव कावड़े, रामाजी महाजन, महाजन सर्वानी खाली बसण्याची कृपा करावी. बंधू आणि भगिनींनो, जेवढे काळामध्ये मोठ्या उत्साहाने आणि मोठ्या आनंदाने तथागत भगवान गौतम बुद्धाच्या मूर्तीचे स्थापना तथा अनावरण करण्याचा कार्यक्रम आज आपण इथे ठरवलेला आहे. कार्यक्रमाचे उद्घाटक भंतजी सुरई ससाई नागार्जुन चौपाटीचे झालेले आहे. आणि आपल्या गावामध्ये नागार्जुन सुरई ससाई भंतजी लाभलेले आहेत याबद्दल मी सुरई ससाई नागार्जुन भंतजीचे अभिनंदन करतो. आणि तसे मी आभारी आहे आणि माझी गौतमी पण त्यांचे अभिनंदन करतो आणि आभारी आहे. आता कार्यक्रमाला अनावरणाच्या कार्यक्रमाला कार्यक्रमाचे कार्यकर्ता मंगाजी चव्हाण, भंगाजी कावळे, प्रेम मिश्रान, हंसराजी रामटेके, प्रेम रामटेके, अशोक रामटेके, अवनाथ रामटेके आणि कावळेजी कावळे, तुकारामजी पाटील देवराजी नाही जिथे ते असतील त्यांनी स्टेजवर येण्याची कृपा करावी. आजच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष श्री दशरथजी रामटेके ससाई नागार्जुन साहेब आणि सुरेश ससाई नागार्जुन साहेबांच्या सोबत जपानचे यांचे आपल्या गावामध्ये मोठ्या उत्साहाने आणि मोठ्या आनंदाने आपण कार्यक्रम उद्घाटक एक गीत म्हणण्याची मी त्यांना विनंती करते. आमचे कार्यकर्ते विजय रामटेके पार दुनियाने दली तो पार होते ते अत्याचार दुनियाने दली तो पार होते ते अत्याचार तब जाके भिन्ने मेरे लिया दुनिया ने
नकोटी धरी टोटा किया भीम जी ने बेड़ा पार दुनिया में धनी तो पार अगदी नहीं ताने सर उठा करके जीने का पूजा भगवान की करने का पानी पूए का पीने का करके संघर्ष बाबा ने खुला किया चौदार मार नौ कोटि दलितों का किया भिंगी ने बेड़ा पार नौ कोटि दलितों का किया भिंगी ने बेड़ा पार दलितों के खातिर किया तल अनशन गांधी ने किया अनुसन जान बचाई गांधी की जान बचाई गांधी की लिख करके पुणे करार नौ कोटि दलितों का किया भिंगी ने बेड़ा पार बंधनो आणि कार्यक्रमाचे मूर्ती देणगी देणार इस्तरीजी रामटेके स्टेजवर येण्याची कृपा करावी इस्तरीजी रामटेके यांनी स्टेजवर येण्याची कृपा करावी तसेच जागेची देणगी देणार श्री दिनाजी रामटेके यांनी स्टेजवर येण्याची कृपा करावी आता कार्यक्रमाला सुरुवात होत आहे बंधू आणि भगिनींनो कला दिवडीमध्ये मोठ्या उत्साहाने आणि मोठ्या आनंदाने धरून ठेवा मोठा मोठा जय भगवान भगवान
गांव के सभी भाई बहनों से निवेदन है, इसके बाद बंटी जी सुरेश ऐसे इनको निवेदन है कि परमपूज्य डॉक्टर बाबा अम्बेडकर इनके मूर्ति को भी हार पहनाकर इस कार्यक्रम की शुरुआत कराए। बंटी जी सुरेश ऐसे यह विनती करते हो कि परमपूज्य डॉक्टर बाबा अम्बेडकर यांच्या पुतळ्याला हार अर्पण करावे। बर माझी सोन्याची झालं माझं ते वरची गोष्ट पकडले बरं तसेच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या श्रीमान बंटीजी सुरेश ऐसे परमपूज्य डॉक्टर बाबा आंबेडकर यांच्या पुतळ्याला हार अर्पण करतील। मोमबत्ती आना, मोमबत्ती आना, मोमबत्ती अगरबत्ती कोड़े सिल और माइक में बोलो और हम क्या करती परमपूज्य डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की परमपूज्य डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की Oh,
Thank you.
श्रीमान प्रसिद्ध रामटेक यांचे स्वागत श्रीमान कालूजी करते अशी मी त्यांना विनंती करते. छोटासा वस्तीने मदत करून हातभार लावून
नागपुर कर लोकाने भी हाथार लावून या पुतळ्याची उभारणी केलेली आहे. पुन्हा अपेक्षा आहे आमच्या लोकांची या गावाबद्दल. आम्ही जरी या गावातून निघून गेलो तरी चाललं, परंतु आमची आजीची श्रद्धा या गावावरती आहे. म्हणून हे मूर्त्या दिसून राहिलेल्या आहेत. तशी झाली आमची इच्छा आहे की अगर या मैदानामध्ये जे शाळा बनलेले आहे त्याच्यामध्ये अगर थोड्या आम्हाला जागा अगर मदत मिळाली या गावाची सर्वच लोकांची हिंदू बांधवांची वगैरे वगैरे तर ते तो महात्मा ज्योतिबा फुले डॉक्टर आंबेडकर आणि ज्योतिबा फुले डॉक्टर आंबेडकर यांची तिथं प्रतिमा अजून मांडू, महात्मा गांधीची सुद्धा 3 लोकांची मूर्ती मांडू अशी माझी मनापासून इच्छा आहे. जरी साथ मिळाला या गावाचा तर ते काम होऊन जाईल. आता याच्यावर जास्त न बोलता मी याच्यानंतर बोलू. आता आपले मान्यवर सुरेश ससई हे आपल्याला खूप लाभलेले आहेत. आम्ही त्यांना समजतो. आम्ही पुष्कळ लिडरांची तारीख घेतलेली आहे आणि जेव्हा जेव्हा आम्ही तारीख घेतो नेता लोकांची ते वेळेवर येऊ शकत नाही. परंतु जे धार्मिक ज्याच्यामध्ये धार्मिक भावना आहेत आमच्या धार्मिक भावना दुखवल्यामुळे आम्हाला जे भंतेजीने तारीख दिली ते आम्हाला वेळेवर त्यांनी खूप साथ दिलेला आहे. आणि त्यांच्या बरोबर जे काही जपानचे जे काही लोकांनी आहेत त्यांनी सुद्धा आम्हाला खूप साथ दिलेला आहे. मी एवढं सांगून मी भंतेजींना अभिनंदन करतो की आपण येतं दोन शब्द सांगाल असे मी त्यांना विनंती करतो. भगवान बुद्ध और बोधिसत्व भीमराव बाबा साहब आंबेडकर प्रथम अभिवादन. आज का अध्यक्ष स्थान आयुष्मान गांधी के साथ यो कार्यक्रम को संयोजन किया गया है. श्री रत्ना मंगला जोड़ी था उनका भी पदाधिकारी गण को धन्यवाद. आजकल इधर में एक साथ आया हुए भंसी गण और भंसौर गुरु जी और मेरे के साथ जापान से आया हुए अतिथिगण इधर में एकत्र हुए उपासकगण आज यानी आप लोगों ने बस्ती में बुद्ध का भगवान का प्रतिमा को उद्घाटन करने के लिए मेरे को निमंत्रण मिला है. इसलिए प्रथम नागरिक लोगों को मन पूर्वक आभार करता हूं. भगवान बुद्ध के प्रतिमा को दान देने वाला स्थानीय धनबादी राम जी की गिनती कदम किया है. गिनती कदम भी मैं बहुत बार गया चुका है. भीम ज्योति आया था समय भीम ज्योति गिनती कदम जोरदार उत्सव बनाकर स्वागत किया गया है. नागपुर में सबसे गिनती जान दिया है. इधर के भगवान बुद्ध के प्रतिमा को बिताने के लिए जान दिया दिवाली धन्यवाद देता हूं. कोई भी हो रामपुर के लोग कहां में भी जाएंगे धर्म को प्रचार करेंगे. देरी जाएगा देरी के लोग इतना बाबा साहब के बुद्ध के बारे में प्रचार नहीं करेंगे. लेकिन नागपुर से देरी में नौकरी आए और देरी में निवास करने के लिए आया तो नागपुर के लोग देरी में धर्म प्रचार प्रसार शुरू करता है. ऐसे कहां में भी कलकत्ता में हो बॉम्बे में हो संपूर्ण भारत भर नागपुर के लोग ज्यादा स्थान स्थान में धर्म को प्रचार प्रसार करने का शुरू करता है. मूर्ति
साधना करता है, बाबा सबके जय अंति भरोसा है, भगवान सबके जय अंति भरोसा है, पूरा नागपुर के लोगों के हाथ है। इसलिए नागपुर के लोग बहुत महान है। इसको बाबा साहब अम्बेडकर ने नागपुर को खर्मा भूमि क्रांति भूमि मनाकर उस नागपुर के लोगों को सम्मा प्रचार का प्रसार का अधिकार दिया गया है। इधर में भी संपूर्ण नागपुर के इतना कोई प्रोत्साहन मिल है, तभी नागपुर के लोगों का संपूर्ण सहायता से ये छोटा सा 20 मकान है। 20 मकान में बाबा साहब अम्बेडकर तमाम के पूजना दोनों को स्थापना करना असंभव है, तभी नागपुर के सहायता से इतना स्थानीय आपका हक आपका मानूंगा कौन पढ़ने का उस प्रतिमा को बिठाया है। आप लोग स्वतंत्र मिला है, आप लोग हक मिला है, ऐसे मूर्ति को निपकार मेरा सोचता है, आप लोग भी सोचना है। चौथा सा गांव में बाबा साहब के प्रतिमा को बनाया, भगवान बुद्ध का प्रतिमा को बनाया, मेरा के मनोवा का हक को मेरा प्राप्त किया गया है, ऐसा आप लोग सोचना चाहिए। इसलिए आप लोगों को अभिनंदन करता हूँ। बस्ती में अभी एक गाना गाया है, बस्ती बस्ती में पानी नहीं, पानी देता नहीं, कोई मंदिर में जाने को देता नहीं, कोई बहुत गरीब की अवस्था में है, नौकरी नहीं, ऐसे अभी भी गांव गांव देहातों में देखता हूँ। नागपुर में शहर है, कोई ना कोई खाना मिलता, कोई ना कोई नौकरी मिलता, कोई ना कोई जीवन चलता है, पानी मिलता है। आप लोग भी समाचार में फिर गांव में देखा होंगे, ऐसे स्थान केवल गया के नहीं आंध्र प्रदेश में भी 30-40 लोगों का घर जलाकर गरीब लोगों को उत्पन्न करता है। अभी भी स्थान स्थान में भाई लोगों को खराब करता, आदमी लोगों को मरता, पच्चा लोगों को मरता, ऐसे स्थान बहुत शहर में बॉम्बे में भी नहीं ऐसा अंधकार कर सकता है और दिल्ली में भी नहीं अंधकार कर सकता है, लेकिन ऐसे छोटा छोटा गांव में अभी भी है। इसलिए आप लोग 20 मकान में बाबा साहब के प्रतिमा बनाया और बाबा साहब के पुत्र का प्रतिमा बनाया, बहुत अभिनंदन की बात है। भगवान बुद्ध ने कहा है सब आदमी मेरा धर्म में कोई इनसे ऊंचा नहीं मानता, परम कोई जन्म से परम नहीं होती, कर्म से यानी अच्छा कर्म करेगा तो अच्छा काम करेंगे, दुनिया को सेवा करेगा, गरीब लोगों को सेवा करेगा तो उसको धर्म के अनुसार परम कहता है। भगवान ने कहता है करना बताया है, ऐसे करना कोई भी नहीं है, ऐसे आप लोग अभी तक हिंदू धर्म में थे उसमें नीचे ऊंचा जाति बाजी वापस में बुतबाजी, मेरे के पास में बहुत घूमने वाला लोग आते, मैं सोचा कैसे इतने घूमने वाले लोग है, जब हमने ऐसी चीज नहीं देखा, दुनिया में ऐसा चीज नहीं देखा, इधर में छोटा छोटा बच्चा था उसने ऐसी छोटा बच्चे लेके आया जन्म के बाद एक साल एक महीना की बच्चा, तो एक भाई आया बोलते मकान में, एक भाई आया चाय पिया, चाय पी के उस बच्चा को चुप किया, चुप करके बोला ये बच्चा आराम करेंगे ऐसा कहा और उसके भाई निकाल गया। उसके बाद जन्म के बाद एक साल एक महीने के बच्चा सोचे सोचे उठा नहीं, तीन बार अथवा तीन दिन तो घबरा गया पिता माता आजा आजी भाई तो बनते नहीं कैसे हो कैसे हुआ। तो मैं सोचा इतना छोटा बच्चा को था इतना जादूगर का सरीका चूं करके
और कोई आगे अलंकारी नहीं बोलना, कौन सा जादूगर है ये संपूर्ण आपके संस्कृति फला संस्कृति से हो रहा है। बुद्ध धर्म में जादूगर को मानता नहीं, बुद्ध धर्म में भूतबाजी मानता नहीं है, और बुद्ध धर्म में ऐसे चीज का स्थान कहता नहीं। इसलिए हम लोग बुद्ध धर्म को अपनाएंगे माइक वापस में मैत्री प्रेम से जीवन शासन का। लेकिन मैंने कहा उनसे अच्छा क्या पढ़ेंगे, ये ऐसी जाति है, उनका ऐसी जाति है, उनका ऐसी जाति है, खाना भी एक साथ नहीं खाते, एक साथ बोलता नहीं, शादी तो बिल्कुल एक साथ खाने को देता नहीं है, है? वापस में षड्यंत्र करता था उसका आगे बढ़ना नहीं चाहिए, मेरा हिम हो जाएगा। वापस में मन में चुड़कर देश भाव ये सब जाति पाति से हो रहा है। वापस में बद एकत्था नहीं हुआ, बद एक नहीं होता, उसका कारण है जाति पाति से एक नहीं होती। यारे ईसाई तो ईसाई समाज है, मुस्लिम तो मुस्लिम समाज है, बुद्ध तो बुद्ध समाज है, लेकिन हिंदू ऐसे समाज है, ब्राह्मण समाज आ गया है, कुंभी समाज आ गया है, और कौन सा समाज सब पकड़ने वाला समाज आ गया है, सुबह आ जाएगा समाज एक नहीं होते, हिंदू होते भी एक नहीं होता, एक देश नहीं होते, एक समाज नहीं होता, तो कैसे देश एक होगा। इसलिए बाबा साहब ने कहा भगवान बुद्ध के धर्म से देश एक होगा, और भगवान बुद्ध के धर्म से भारत हो गोरा हो गए अच्छा प्राण मैत्री प्रेम से चल सकेंगे। यानी बाबा साहब की भाषा नहीं मानेगा तो देखो अभी कितना जाति पाति से आप लोग के देश में झगड़ा हो रहा है, तो देश खत्म होते टुकड़े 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 हो रहा है, और देश वापस में जोरदार झगड़ा हो रहा है, तो बाबा साहब की भाषा नहीं बनेगा, भगवान बुद्ध का भाषा नहीं बनेगा, ऐसा होने वाला है, ये दुख को सोचना चाहिए। इसलिए इधर में बस्ती में 20 समाज है, बाकी हिंदू समाज है, लेकिन हिंदू लोग भी बुद्ध समाज भी एक साथ चौथा गांव है, एक साथ चलना चाहिए, एक गांव चौथा गांव में समाधि अलग-अलग होते झगड़ा करेंगे तो जब मकान जलाएंगे देश भाव होगा, ये कभी गांव में शांति मिलता नहीं है। इसलिए हिंदू भी मुस्लिम भी और बुद्ध भी एक चौथा गांव है, एक साथ मैत्री प्रेम सबो, ये ईसाई भी बोलता है प्रेम बताता है, और कृष्ण बताता है प्रेम बताता है, भगवान को तभी बोलता है प्रेम बताता है, सबो प्रेम मैत्री बताता है, तो एक साथ चौथा गांव को ऐसे सजाना चाहिए, मैत्री से सजाना चाहिए, प्रेम से सजाना चाहिए, और वापस में झगड़ा ना हो, और आप लोग एक साथ बस्ती को मजबूत बनाओ, मेरा धर्म गुरु है, राजकारण नहीं है, राजकारण के पास हम मानता नहीं है, मेरा देश उस बस्ती को कैसे रखना, कैसे मैत्री में बंद करना मेरा काम है। इसलिए हिंदू अच्छा नहीं है, बुद्ध अच्छा है, ऐसा नहीं है, बुद्ध भी हिंदू भी एक साथ चौथा भाव है, भाई भाई मानना चाहिए, और पिता माता मानना चाहिए, भाई भाई मानना चाहिए, और इसे हिंदू लोग भी गरीब लोगों को गरीब लोगों को दया देना चाहिए, गरीब लोगों को भी देश भाव रखना नहीं चाहिए, एक चौथा सा गांव एक मकान है, मकान में पिता माता बच्चा बच्ची झगड़ा करेंगे, मकान अग्नि से जल जाता है, अग्नि से जल के मकान चल जाता है, इसलिए मकान समान बस्ती को अग्नि से जलाना नहीं चाहिए, और मैत्री प्रेम करना से 20 मकान है। इसलिए अच्छा इतना मोटा काम किया, मेरा अभिनंदन करता हूँ, और धर्म के अनुसार सराव, इसलिए मेरे के एक शब्द धर्म के शब्द है, मैत्री का शब्द है,
आदेश का है, उपदेश का शब्द है, इसलिए कोई राजकार में सेठ का उड़ता भी उड़ता भी उड़ता नहीं है। सीधा सारा आप लोगों को विनती करता हूँ, मेरा अभी समय नहीं है, तो जारी शांत तुकारा शांत तुकारा महाराज शांत तुकारा महाराज है उनके दिन है बोलते और सर्वधर्म का सम्मेलन है। सर्वधर्म भूत धर्म से मेरा खूब रहा, उसमें हिंदू भी है मुस्लिम भी है सब है और फारसी भी है जैन भी है, सब धर्म मिलके चर्चा करना है। मैं बोलता हूँ हिंदू लोग आप लोग जातिवादी मानना नहीं चाहिए, जातिवादी नहीं मानेगा हिंदू धर्म भी बहुत अच्छा है। बाबा साहब अम्बेडकर ने कहा मैं हिंदू धर्म को छोड़ता नहीं, उन्होंने घोषणा किया था लेकिन जातिवादी को छोड़ा नहीं, इसलिए बाबा साहब ने कहा मैं हिंदू धर्म में नहीं मानूंगा भूत धर्म में मानूंगा। इस कारण हिंदू धर्म में आइए संख्या नहीं है, हिंदू धर्म में भी परिवर्तन हो रहा है, हिंदू धर्म में भी मैत्री प्रेम से जा रहा है, इसलिए धीरे धीरे एक साथ मिलकर हिंदू धर्म भी जातिवादी ले चाहिए और हिंदू धर्म में भी कृष्णा भी अच्छा बोलता स्थान है, राम भी अच्छा बोलता स्थान है, उसका भूत भी सुनना चाहिए, भूत भी सुनकर और जातिवादी को ये मानते हुए मैत्री प्रेम से करना चाहिए। इतना बोलकर मेरा के प्रवचन संपन्न करेंगे। कारण भी मकान कोई कोई मकान काशी में बाबा साहब की प्रतिमा को थोड़ा भूत का प्रतिमा को थोड़ा कहा है, ऐसा ना हो इधर में हिंदू भी मुस्लिम भी और भूत भी भगवान बुद्ध को मानना चाहिए और हिंदू भी मुस्लिम भी भूत भी और बाबा साहब को मानना चाहिए। सबो ये अच्छा नहीं है, ऐसा ना हो देश के लिए काम किया है, देश के मानवता के लिए माइटरी के लिए काम किया है, वहा भविष्य है, इसलिए सबो मानकर एक साथ है। इस नंबर कर मैं प्रवचन संपन्न करता हूँ और मैं क्षमा मांगता हूँ, मेरा जल्दी जाना पड़ेंगे, 5 बजे से मेरा सर्वधर्म का सम्मेलन सर्वधर्म का गुरु एक हफ्ता होकर और मेरा बाबा साहब के बारे में बोलूंगा, बुद्ध के बारे में बोलूंगा, आप लोग हिंदू भी सुनो मुस्लिम भी सुनो और ईसाई भी सुनो, बुद्ध ऐसा कहा है और बाबा साहब ने ऐसा कहा है, ये एक मिलना चाहिए, ऐसा में संदेश और प्रवचन करने वाला है, इसलिए समय नहीं है। इसलिए बोलकर आज आप लोग का बस्ती को दर्शन किया, बहुत स्वागत किया, धन्यवाद बोलता हूँ। इसलिए बोलकर मेरा के प्रवचन संपन्न करता हूँ। जय भीम। आज धर्म गुरु नागार्जुन साहेबानी श्रीमान नागार्जुन बंटी जी पुलिस यांचे हस्ते गावकरी मंडळींना एक छोटस चित्र श्रीमान रामाजी पांतांडे यांच्या हस्ते मी त्यांना विनंती करतो। これはバービスプラディジャーというんです。この例えば我々仏教徒としてどういうふうにということをですね、22箇条によって書いてあります。ダダーンブザキーダマサマンベルカキーダレワヨマルゲトセナペラサバンナムルダレス ये बुद्धिस्टों ने कैसा आचरण करना चाहिए, इसके लिए बाबा साहब के साथ सिद्धांत को जोड़कर बंसल साहब ने तैयार किया है, उसको रामजी साहब को करना था। तो मैं
क्षमा मांगता हूँ, मैं खड़ेपुरम होने के कारण जाता हूँ। महासंघ जोड़ कला ज्यादा हा सुता है सुरेश अजय भंते जी चा बंधुवारी भगिनीं नो आता याच्या नंतर डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर तसेच महात्मा ज्योतिबा फुले यांच्या जन्म शताब्दीचा कार्यक्रम आता अगदी थोड्याच वेळा सुरुवात होत आहे। तरीपण हजारोच्या संख्येमध्ये आमच्या कार्यक्रमामध्ये उपस्थित कार्यक्रमाची सभा होईल। आता अगदी तसेच महात्मा ज्योतिबा फुले यांच्या जन्म शताब्दीचा कार्यक्रम आता अगदी थोड्याच वेळा सुरुवात होत आहे। तरीपण जास्तीत जास्त संख्येमध्ये उपस्थित होऊन कार्यक्रमाची सभा होईल। इकडे आओ इकडे इकडे। अब क्या डायरेक्ट नागपुर 10-15 भंतेजी सुरई सदाई चार मुद्र की जय। तथागत भगवान गौतम बुद्ध की जय। तथागत भगवान गौतम बुद्ध की जय। परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की जय। अरे सर भगवान गौतम बुद्ध की तथागत भगवान गौतम बुद्ध की तथागत भगवान गौतम बुद्ध की नागार्जुन सुरेश सदाई साहेबांचा भगवान गौतम बुद्ध की भगवान गौतम बुद्ध की भगवान गौतम बुद्ध की भगवान बुद्ध की भगवान बुद्ध की परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के जय हो। निगु दे परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की भगवान गौतम बुद्ध की विजय असो विजय असो भंतेजीचा विजय असो विजय असो विजय असो भंतेजीचा विजय असो सुरेश भंतेजीचा विजय असो सुरेश भंतेजीचा विजय असो भगवान गौतम बुद्ध के जय तथागत भगवान गौतम बुद्ध के जय परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के जय परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की जय बाबा साहब अम्बेडकर की जय बाबा साहब अम्बेडकर की जय नागार्जुन मंत्री जी चा नागार्जुन मंत्री जी चा डॉक्टर
Thank you.
Thank you.
忙しいから今度早くやってくださいよ。
お餅をね、よけ帰ってから味噌汁でね、味噌を炊いて、炊いたお餅が食べれ。お餅、今日はですね、どこで食べるんですか。また、お食いしますんで。普段はお寺ではもう食事は、もう寺の、私はもう供養ばっかりですよ。他のお坊さんもご飯食、食事したり、 自分で大体食べたりします。私は今なんかって、まあ坊さんの本家でしょうね。やっぱり供養って言うとはね。出た時からもう小杉が少なって言われてるから。やる商人ね。ラジオに来た時、ラジオ、ラジオの両親があるでしょ。あの説法で座って、こう、殴ってたら小杉がしちゃいかんっていう。上地にしてみるって言うわけです。 上地にしたら、この、死ぬまでね、日本の坊さんが伝統したということで、日本の坊さんのね、名前がね、一応この禅、いかに強いかということがね、いかに。それが反対に、この南部の仏教では、一人の外国の坊さんを殺したと上地にされた。本当に仏教でないと言っていいように直樹なんて。それで絶対に小杉をするなと言われたんです。それぐらいだったら上地にしろと、いうことですね。それですよ。これを、 あれ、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 あれ
और एक साल का ही है जी। これ誰でも供養が受けられるってわけじゃないですか。いやいや、もういんな人はインドの坊主なんかにあんまり気にしませんよ。あ、そうなんですか。それからインドの坊さん、その嘘をついたり金をせびったり余計騙したり、まあ、常習犯みたいになってるんですから、だんだんこう、ね、私は一生懸命まあやってるからね。あ、もう皆さん来ていただいていいと思いますよ。はい、わかりました。どうぞ、お先に。いただきます。お先にですね、みんな一緒に食べましょうか。ペーパーさん。あ、はい、どう。あ、バイド。バイドはこんな、自分でバイドができた。バイド。すぐ一緒に食べましょう。バイド。バイド。バイド、アジ。いや。いや、アシュウや。아쉬워. 아쉬워. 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 아
आइसक्रीम ले या बाबा आणि कोणी आइसक्रीम बसून रे नाही नाही आप सध्या इथे चालू करून द्या आमची बस हेलो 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 नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स करो तीन Thank you.